हर हर महादेव। कैसे हैं मेरे गुरु बहना। तो ये देखिए धान उसना रहा है चूल्हे पे। आज सुबह सुबह उसन रहे हैं। आज जल्दी उसन ले रहे हैं, बगल में शादी है तो इसीलिए जल्दी उसन रहे। इसे छोड़ देंगे रात भर यहीं ऐसे ही, उसके बाद अगले सुबह पसारेंगे। अभी ऊपर वाले छत पे जो है सुखवा धान सूख रहा है, तो आज वो सूख जाएगा तक कल ये धान ऊपर जाएगा, फिर गुरुआ सूखेंगे। तो आप सब हमें सपोर्ट करिए और बताइए क्या आप सब भी ऐसे करते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बोलिए हर हर महादेव।